नमस्कार, मैं सीमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। मेड़ता थाना इलाके में बुजुर्ग की हत्या, सरिये और कुल्हाड़ी से हत्या, पुत्र अस्पताल में मौत से लड़ रहा है जीवन की जंग। लाठी, सरियों और कुल्हाड़ी से पीट कर बुजुर्ग की हत्या। नागौर जिले के मेड़ता थाना इलाके की घटना। बुजुर्ग का पुत्र भी अस्पताल में लड़ रहा है जीवन और मौत की जंग। राजपूत समाज में रोष। अजमेर नागौर जिले के मेड़ता सिटी थाना इलाके में एक पिता और पुत्र पर समुदाय के विशेष लोगों ने लाठी और सरियों और कुल्हाड़ी से प्राणघातक हमला करके बुजुर्ग को मौत के घाट उतारा, जबकि उसके पुत्र का अस्पताल में इलाज चल रहा है और वह जीवन और मौत के बीच झूल रहा है। घटना को लेकर राजपूत समाज में रोष व्याप्त हो गया है। मामला है क्या? आज प्रातः भवाल के पास सूरपुरा गांव से जसनगर जा रहे 75 वर्षीय बुजुर्ग जब्बर सिंह जी एवं उनके 18 वर्षीय बच्चे दीपेंद्र सिंह जी पर 5-6 असामाजिक तत्वों ने रास्ते में मारपीट करी, उन पर गाड़ी चढ़ाई, सरियों से लाठियों से उन पर हमला किया, जिसमें बेहद ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जब्बर सिंह जी की उपचार के समय मृत्यु हो गई है एवं दीपेंद्र सिंह जी जो हैं वो अभी भी मौत की जंग लड़ रहे हैं और बेहद ही सीरियस कंडीशन में हैं। पर कहाँ जा रहे थे, क्या मामला है पूरा, कहाँ जा रहे थे, किस तरीके से हादसा हुआ? सूरपुरा गांव से जसनगर बैंक के कार्य से जा रहे थे और जिसमें उसी सूरपुरा गांव के बशीर खान, अहमद खान और समीर खान और अन्य व्यक्तियों ने उन पर हमला किया, जानलेवा हमला किया, रेकी कर हमला किया और जिसका नतीजा ये है कि आज हम 75 वर्षीय बुजुर्ग हमारे वो इस दुनिया में नहीं रहे। क्या उनको लूटने का प्रयास से किया या कोई पुरानी हो सकता है, क्योंकि 2,80,000 जैसा कि आप परिवार के सदस्य रामगंज थाना क्षेत्र में 2 दिन बाद फिर उसी मंदिर में हुई चोरी, दान पात्र चुराकर ले गए चोर। रामगंज थाना क्षेत्र में बीती रात अज्ञात चोरों ने मंदिर के दान पात्र को चुरा लिया। वहीं 2 दिन पूर्व उसी मंदिर में माता की मूर्ति पर लगा टीवी, चांदी का छत्र भी चोरों ने चोरी कर लिया था। शहर में चोरी की वारदात थमने का नाम नहीं ले रही। बेलगाम और बेखौफ चोर पुलिस को आए दिन चुनौती दे रहे हैं। कभी घर तो कभी मंदिर चोरों के निशाने पर। बीती रात भी रामगंज थाना क्षेत्र में चोरों ने मंदिर में रखा महिलाओं का दान पात्र चुरा लिया। उनमें लगभग 25,000 रुपए की नकदी थी, जबकि 2 दिन पूर्व ही माता की मूर्ति पर लगा चांदी का छत्र भी उसी मंदिर से चोरी हो चुका है। इस घटना के बाद श्रद्धालुओं में मंदिर में सीसीटीवी कैमरा लगाया। मैं पिपलेश्वर महादेव मंदिर से मिसिज अंजना सिंह बोल रही हूँ और हमारे मंदिर के अंदर 1 तारीख को माता जी का मुकुट चोरी हो गया चांदी का और अभी 5 तारीख को हमारे महिलाओं का दान पात्र चोरी हो गया है और ये ऐसी चोरियां इधर बहुत बार हो चुकी हैं। और पुलिस में भी हमने दोनों बार FIR दर्ज करवाई है और इधर उधर के लड़के बैठते हैं गार्डन में और कहते हैं बिल्कुल हमारा कहना नहीं मानते हैं। तो ऐसा वो मतलब ऐसे ही मतलब कोई अच्छे लड़के नहीं है, वो ऐसा असामाजिक तत्व हैं इधर। चांदी का छत्र कितने का था? कम से कम 15 से 20 हजार का। जब माता जी को स्थापित किया तभी चढ़ाया था हम लोगों ने। पात्र कब से नहीं खुला है? दान पात्र हमने जब गणेश जी के स्थापना करी थी, हमने उधर मतलब अगस्त में, तब से हमारा महिलाओं का पैसा उसके अंदर था। क्या मानते हैं कितना पैसा होगा? लगभग होंगे 20-25 हजार रुपए तो कम से कम होंगे हमारे। आपने शिकायत दी है इसको लेकर? अभी हाँ FIR हो गई है पुलिस के अंदर, रामगंज थाने के अंदर। CCTV फुटेज में कुछ आ रहा है? हाँ जी, वो मैं आपको दे सकती हूँ कल। और मतलब जब छतर चोरी हुआ तब तो हमारे पास कैमरा नहीं था, लेकिन उसके बाद हमारे सब की ये मतलब आए कि भाई कैमरा होना चाहिए मंदिर में, तो हमने इमीडिएट कैमरा लगवाया। फिर दूसरे दिन कैमरा लगवाया, उसके दूसरे दिन ही हमारा दान पात्र चोरी हो गया। उसका फुटेज हमारे पास है उनको शायद ऐसा और हमने वो फुटेज पुलिस में भी दे दिया है। इलाके में प्रत्येक दुकान से 30,000 की मंथली का मामला सामने आया। खाकी का ये कैसा अनोखा कारनामा, ACB के जाल को ही कर डाला नेस्तनाबूद। शराब कारोबारी की मंथली का था मामला। फरियादी से थाना प्रभारी ने छीना ACB का रिकॉर्ड और फिर दिखा दी हवालात। नसीराबाद सिटी थाना प्रभारी भंवर सिंह गोट से जुड़ा है मामला। सबूत खुद ब खुद करने
सहित कई धाराओं में सीआई गोड के खिलाफ दर्ज हुई। एफआईआर परिवारवादी ने से मांगी गई प्रति दुकान 30,000 की मंथली। पुलिस के आला अधिकारियों ने लिया मामले को गंभीरता से। क्या मामला हुआ आज? दारू की दुकान है हमारे, पैसे मांग रहा है मंथली। पहले 2 दुकानों के 30,000 देते थे, अब एक दुकान के 30,000 मांग रहे हैं। 10,000 तो मैंने दे दिए थे, मैंने कहा 15 ही दूंगा, 5 और ला के दे दूंगा आपको। वो बेसबाजी होगी, मेरे को उठा के बंद कर। आपने शिकायत कर दी? शिकायत करी थी। पुष्कर पर्यटकों को 7 समुंदर पार, लेकिन इस संस्कृति को धूमिल करने में लगे हैं कुछ लोग। पर्यटक इंग्लैंड निवासी अमाड़ा नामक युवती का पर्स चोरी कर ले गए। राजस्थान की संस्कृति और मेहमान नवाजी सालों से पर्यटकों को 7 समुंदर पार से पुष्कर खींच लाती है, लेकिन इस संस्कृति को कुछ लोग धूमिल करने में लगे हैं। बुधवार शाम 6 बजे तीर्थ नगरी पुष्कर के झूलेलाल घाट के बाहर एक वाकया सामने आया, जहां इंग्लैंड की मूल की अमाड़ा नामक पर्यटका का पर्स 2 शातिर महिला और एक युवक ने चोरी कर लिया। अमाड़ा ने बताया कि वह हैंडीक्राफ्ट की दुकान पर सामान खरीद रही थी, तभी हमारे पास यहाँ पर्यटक बैठी थी और 2-3 लोकल यात्री आ गए। उन्होंने कहा ये दिखाओ और फिर कस्टमर के पास में बैठ गए और उसके बटुए में से थैली में से बटुआ निकाल ले गए। कितने रुपए थे? 20,000 पासपोर्ट सब ले गए। तो कैमरे में आ रहे हैं? कैमरे में तो सिर्फ जो हमारे से सामान लेगा ना लड़का, उसकी फोटो आ रही है। और इसने रिपोर्ट दर्ज करा दी? इसने फॉरेक्स में चेंज करा के आई थी पैसे, और इसने 10 मिनट बाद वो गए कस्टमर के पास के मेरा तो बटुआ गायब हो गया। पर हम उसके पीछे भी गए इधर बस स्टैंड में, इधर उधर एक जगह देखे आए, मिला ही नहीं, और फिर पुलिस में रिपोर्ट करा दी। सब खाते माते जो ये कहाँ की रहने वाली है? इंग्लैंड की। आपका नाम बताइए। मेरा नाम दिलीप कुमार। Oh, I was just shopping with this man and I was too distracted because I was not thinking correctly, and for one moment I didn't take care, and this was an unlucky moment. How many girls before? Indian girl and 2 Indian girls and one boy, and they came and they were sitting too close to me, and in my gut I knew there was something wrong, but it took me 10 minutes to react and realize, and by that time it was too late. how many rupees for you lost? 20,000 rupee because I wasn't going to pay one bill. I was just going to pay my bill for my business. And passport, something Also my passport, which is devastating. more, something. Yeah, my cards, I cancelled my cards, and I can get some money from my friends here, so I can survive. And you report in a police station? No? I made a report in the police station, yeah. Now police coming? Yeah, the police are dealing with it. They are doing their best to check the CCTV. But sometimes that's like looking for a needle in a haystack, right? But in the end of the day, I'm alive. I have my health. My son is healthy. So I am rich. Thank you. What is your name? Which country? I'm Amanda from England, from UK. What is your name? Amanda. Amanda. Thank you. किशनगंज थाना क्षेत्र में हेड कांस्टेबल और पीड़ित के बीच का बातचीत का ऑडियो वायरल। में हेड कांस्टेबल सुमेर सिंह और पीड़ित के बीच बातचीत का ऑडियो वायरल। ऑडियो में वकीलों के लिए की गई अभद्र भाषा से वकीलों में आक्रोश। एसपी ने त्वरित कार्रवाई करते हुए सुमेर सिंह को किया निलंबित। अपनी जमानती वारंट के लिए जिला न्यायालय में पहुंचे एक पीड़ित के साथ किशनगंज थाने में हेड कांस्टेबल सुमेर सिंह का फोन आया। उसमें उसने थाने पर आने को कहा था, तो उसने बताया कि वह अपनी जमानत के लिए वकील के पास आया। कल 11:30 बजे करीब बात है। एक जिनेश सोनी नाम का क्लाइंट हमारे कोर्ट में आया। वकील साहब के पास आएगा, साहब मेरा जमानती वारंट है, मेरी जमानत कराई। वकील साहब उसकी कार्रवाई कर रहे थे। उसी दरमियान किशनगंज थाने से सुमेर सिंह नाम कांस्टेबल है, उसका फ़ोन आया कि मैंने तेरे को यहाँ बुलाया, तो तू यहाँ क्यों नहीं आया। उसने कहा सर जमानती वारंट मेरे वकील साहब से बात होगी, जमानत देवी में आ गए। तो उसने ऐसी अभद्र भाषा का प्रयोग किया वकीलों के लिए। वकील तो ऐसे होते हैं, तो उनके पास चला गया, तो मेरे पास क्यों नहीं आया। मैं चाहता तेरे को रात को उठा लेता और रिलीफ तेरे को यहाँ से मिलेगी।
ये बात जैसे ऑडियो ही पूरे रास्ते में फैल गई और वकीलों नवरात्र के छठे दिन हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी बंजारा बस्ती स्थित चामुंडा माता मंदिर में गायककार संतोष सेठी ने अपने भजनों की प्रस्तुति दी। भजन के लिए तो मैं यहाँ आई हूँ और काफी टाइम से कोरोना के चक्कर से बंद भी थे ये प्रोग्राम। अब की जय, ये मेरी गोपी माँ है, इन्होंने आदेश दिया और इन्हीं की बदौलत में आई हूँ, तो इनके है ना चरणों में साक्षात प्रणाम। मैं चढ़ती जावा खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी सब्सक्राइब और लाइक करें और शेयर करें।